नमस्कार मित्रांनो ज्ञानम यूट्यूब चॅनलवर आपले मनापासून स्वागत आहे आज आपण पाहणार आहोत डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर तंत्रशास्त्र विद्यापीठ लोणेरे या ठिकाणच्या एका आगळ्या वेगळ्या विद्यार्थ्यांसाठी प्रेरणादायी उपक्रमाची माहिती डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर तंत्रशास्त्र विद्यापीठ लोनेरे येथे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद अर्थात अभाविपच्या वतीने जेन झेड थॉट्स या अभिनव उपक्रमाचे तसेच थॉटवॉल या उपक्रमाचे उद्घाटन मोठ्या उत्साहात करण्यात आले या उपक्रमाचे उद्घाटन विद्यापीठाचे कुलसचिव प्राध्यापक डॉक्टर अमित शेष यांच्या हस्ते करण्यात आले यावेळी विद्यापीठाचे डीन प्राध्यापक डॉक्टर संजय नलबलवार इन्क्युबिशन सेंटरचे सीईओ उमेश काकडे तसेच प्राध्यापक सुरज शेलार प्राध्यापक डॉक्टर नीरज कुलकर्णी प्राध्यापक साळुंखे प्राध्यापक कुरेशी आणि प्राध्यापक सिद्धार्थ घोंगडे यांची प्रमुख उपस्थिती यावेळी होती या कार्यक्रमाची मांडणी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद विद्यापीठ अध्यक्ष रोहन मदने यांनी केली जेन जेड थॉट्स ह्या उपक्रमाची भूमिका उद्दिष्टे आणि संपूर्ण माहिती कुंदन चव्हाण यांनी उपस्थितांसमोर मांडली हा उपक्रम चौदा ते तेवीस जानेवारी दोन हजार सव्वीस या कालावधीत राबविण्यात येणार असून यामध्ये चालता बोलता टकिंग व्हाईल वॉकिंग पॉडकास्ट तसेच सामाजिक शैक्षणिक उद्योजकता विकास स्वावलंबी भारत महिला सशक्तीकरण विकसित भारत आणि महाराष्ट्रातील विद्यापीठांच्या खुल्या निवडणुका अशा विविध महत्त्वाच्या विषयांवर चर्चासत्रांचे आयोजन करण्यात येणार आहे या उपक्रमाच्या माध्यमातून विद्यार्थ्यांना आपले विचार मते आणि दृष्टिकोन मुक्तपणे मांडण्यासाठी एक प्रभावी व्यासपीठ उपलब्ध करून देण्यात आले आहे आजच्या झेड पिढीचे विचार समाजापर्यंत पोहोचवणे संवाद वाढवणे आणि नेतृत्व गुण विकसित करणे हा या उपक्रमाचा मुख्य उद्देश आहे अभाविप अध्यक्ष रोहन मदने यांनी विद्यापीठातील जास्तीत जास्त विद्यार्थ्यांनी या उपक्रमात सहभागी होने की ये जनरेशन ही वैसे हम नया सोचते हैं हम पुरानी चीजों को आगे लेकर नहीं जाना चाहते ऐसा कहा जाता है बल्कि ऐसा है जी मेरी मानोगे तो भारत का एजेंसी विदेश के एजेंसी से काफी तौर पर अलग है विदेश का जयंती चाहता है विद्रोह करना विदेश का जयंती चाहता है कि सरकार में वो नेतृत्व तो लिए जाए जो उनके ब्रेन वॉश तरीके से उन्हें सिखाए गए हैं भारत का जनजी ये चाहता है कि हमारी संकल्पना हमारा आदर्श हमारे संस्कार कहां से आते हैं और उन्हीं को हमें आगे ले जाना एजुकेशन पॉलिसीज हो न्यू एजुकेशन पॉलिसीज हो हमारा समाज किन स्तरों पर बटा हुआ है उन्हें साथ लाना हो इन बारे में हमारा जनजीव सोचता है अगर एग्जाम्पल्स की बात करें तो देवव्रत महेश रेखे जी जिनको अगर आप जानते होंगे उनका हम एक बहुत बहुत उत्तीर का एग्जाम्पल ले सकते हैं उत्तीर्ण उदाहरण ले सकते हैं कि आज के तौर पर जैन जी जहां नए संकल्पों नए नॉवेल्स पढ़ने लगा है अपने वेदांत को वापस कैसे कैसे जीवित किया जाए जाए मेन स्ट्रीम लाया इस पर काम किया है ग्रैंड मास्टर भूकेश हो या सुबेदार नीरज चोपड़ा जी हो पश्चिम की शादी पर भारत का ध्वज गाड़ कर आए कि हमें भी आता है ओलंपियन खेल हो शतरंज हो या फिर कोई भी चीज हो स्टार्टअप से लेकर तो बेसिक बेसिक नई गुणवत्ता है यानी कि टेक्नोलॉजी हो एमएनसीज हो सब जगह भारत का जेन्सी अपनी काबिलियत स्थापित करना चाहता है और करेगा अशोक स्तंभ के सिंहों की तरह इसी उपलक्ष्य में एक बहुत बढ़िया से बोल है कि ये वंदन की भूमि है अभिनंदन की भूमि है ये बोल जिन्होंने दिए थे उनकी उदाहरणता को लेकर आगे जाना चाहता है बात रही कि जेन्सी जो है विदेश में जाना चाहता है जिंदी विदेश में शिफ्ट होना चाहता है अपनी कार्यकर्ता वहां करना चाहता है वेल well, भारत का जिन्सी और पहले ऐसी कई पीढ़ी थी जो अभी भी विदेशों में बस रही है वहां की एम चीज में काम करती है वहां पर एज ए एम्प्लॉय है वीजा लेके हम लोग चाहते हैं कि भारत को एक नया साम्राज्य बना जाए राम राज्य बना जाए यहां पर खुद रहकर लोगों को जॉब दिए जाए स्टार्टअप क्रिएट किया जाए स्टार्टअप कल्चर क्रिएट किया जाए सिलीकॉन वैली जैसा बना है एक सिलेबस फ्लैट भी बनाया जाए पुणे हो मुंबई हो बेंगलोर जैसे शहरों को एक नए स्तर पर लिया जाए वहां पर जो चीज जा रही है गांव से जो लोग शहर जा रहे हैं शहर से विदेश जा रहे हैं हमें वापस गांव में जा रहे ऑर्गेनिक फार्मिंग शुरू कर दी है ये है सर जयसी का भारत के जैसी का और इन्हीं थॉट्स को लेकर हम चाहते हैं कि आप सब लोग जो मेरे छात्र विद्यार्थी दोस्त हैं आप लोग की सर प्लीज आप लोग के जो भी उदाहरण विचार होंगे थॉट वॉल पर आइए और आपके विचार वगैरह विमर्श कीजिए बहुत सारे ऑफिस देखिए मेरे गवर्नमेंट हुआ स्टार्टअप के कल्चर हुए और भी कई चीज तौर तरीके जिन पर आप जाते व्यवस्था का विचार हो तो उसकी धन्यवाद